everyone, welcome back to my channel guys. My name is Himani and you are watching First Comes My Baby. ये जस्ट मैंने ऐड ऑन किया है इतनी क्लिपिंग क्योंकि रात हो चुकी है और मैं जो व्लॉग को स्टार्ट करना भूल गई थी, आप लोग का वेलकम करना भूल गई थी। तो जस्ट उसको करने के लिए मैं भी रात को जब मैंने एंड कर दिया व्लॉग, उसके बाद मैं दोबारा आई हूँ और स्टार्ट करा है व्लॉग को। और लास्ट में ना ज़रूर लास्ट तक देखिएगा क्योंकि लास्ट में मैंने सारी पिक्स डाली हैं जो भी रिटायरमेंट पार्टी की डैडी की रिटायरमेंट पार्टी की जितनी भी क्लिप्स थी, जितनी भी पिक्स थी, वो सारी मैंने डाली है। छोटी सी वीडियो भी है उसके बाद एक, तो डू वॉच दैट। Dada is going. Trishika started dabbing. Let me show you. Trishika dab. Trishika dab. Trishika do dabbing. Do dab. नहीं, not like this, दोनों from both hands. Trishika from both hands. Do dab. Trishi, do dab. सो गई है और त्रिशिका की खिचड़ी तैयार, खिचड़ी दाल, हम लोगों की दाल तैयार है। एक्चुअली राहुल ने बोला था वो लंच में आएंगे बट आए नहीं है, तो मैंने त्रिशिका के जो आलू थे वो भी इस दाल में ही, और त्रिशिका की दाल भी हम लोग उसको अरहर की दाल का पानी देंगे। दिस इज दाल, तो ये रेडी हो गई है। जैसे त्रिशिका उठेगी, अभी शी हैड लंच में उसने खाया है पोटैटो मैश और लंच हो गया उसका। अब उठेगी तो हम लोग उसको दाल पिलाएंगे, उसके थोड़ी देर बाद दूध पिलाएंगे। फिर रात को मैं रागी सोच रही हूँ उसको डिनर में, या तो रागी देखते क्या खाती है। और सुबह में शी हैड एक तो उसने खाया था पियर, दूसरा उसने खाया था सैरलेक। ये दो चीज़ें वो उसने खा चुकी है 11 के आसपास। उसने खाया था मिड मॉर्निंग में, बेसिकली उसने खाया था बिस्किट, है ना, वो नहीं बिस्किट खाया था उसने, हाँ बिस्किट खाया था। उसके बाद फ्रूट तो वो खाती रहती है, कभी ये कभी ऐसे कभी वैसे करके, एक आध बिस्किट भी खा लेती है पूरा दिन में। थोड़ी सी रोटी के साथ मैंने हल्का सा उसको जाम लगा के भी अभी खिलवाया है। तो ये लहसुन मेरे पास है, मैं भी उस का क्या एक्चुअली थोड़ा सा मुझे लग रहा है वो हो रहा है, कोल्ड हो रहा है उसको, कंजेशन नहीं है उसके चेस्ट में, पर मेरे को ऐसा फील हो रहा है कि छींकें आ रही है उसको, हो सकता है उसको कोल्ड हो रहा हो। तो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज़ मैं एक होम रेमेडी करूँगी यहाँ पे प्रिपेयर त्रिशिका के लिए। पोटली बोलते हैं इसको त्रिशिका के अगर साइड में हम लोग रखते हैं, मेरे को लगा उठी है त्रिशिका, नहीं सो रही है, अगर हम लोग इसके त्रिशिका के साइड में पोटली रखते हैं ना, तो उससे जो ब्लॉक नोज़ है उसमें एक तो रिलीफ मिलता है, दूसरा चेस्ट में जो कंजेशन होता है ना वो भी ठीक हो जाता है। तो अभी मैं प्रिपेयर करती हूँ, आपको दिखाती हूँ मैं कैसे करती हूँ प्रिपेयर। बहुत स्ट्रॉन्ग इसकी स्मेल है और इसकी स्मेल ही जो है वो ही वर्क करेगी। तो व्हाट यू हैव टू डू, ऐसे पोटली बनाओ। ये वाला नीचे गरम हो रखा है बहुत, ये रबर है मेरे पास, इसको मैं 2-3 बार ऐसे लपेट देती हूँ और इसको मैं लेके जाऊँगी। और जहाँ त्रिशिका सो रही है, इसके पास में यहाँ रख देती हूँ। जो पोटली मैंने बनाई है, बस उसका यही ध्यान रखना है कि वो बच्चा किसी भी तरह खोल के खा ना पाए, और ऐसी जगह ही रखो जो उठते उसके मुंह में ना चली जाए, थोड़ा साइड में रखो
तो मैं त्रिशिका को देखती रहूँगी बीच बीच में कि वो उसको खा ना ले, बस यही इसका प्रिकॉशन है। बाकी बहुत बेनिफिट करती है, बहुत ज़्यादा। ये जो बेबी रब आता है ना, विक्स बेबी रब, मुझको उसका कोई फ़र्क नहीं पता चला था। मैंने 2 बार लगाया त्रिशिका के बॉडी पे, उसको पहले आफ्टर 6 मंथ आई थिंक होता है, तो आफ्टर 6 मंथ मैंने लगाया था, उसको ट्राई किया था, बट कोई फ़र्क नहीं पड़ा। बट इस वाली पोटली से बहुत अच्छा, अगर आपके बेबी की नाक बंद है ना, उसमें भी बहुत आराम मिलेगा। कोल्ड कफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये छोटी सी पोटली। Trishika ke dada is doing Trishika's massage and it's 7:29. Trishi, what are you doing? No. Trishi, let mama work, baby, please. No. Hey everyone, it's 9:42 और मैं बस अभी आई हूँ अपना व्लॉग को एंड करने, क्योंकि त्रिशिका जस्ट अभी सोई है और बहुत इरिटेशन हो रही थी त्रिशिका को, क्योंकि एक दिन छोड़ के एक दिन ऐसा होता ही है कि त्रिशिका इरिटेट हो जाए। आज हम उसको कहीं बाहर लेके भी नहीं गए, तो दैट माइट बी द रीज़न। त्रिशिका को हम लोगों ने सुला दिया दोबारा से, मैंने पोटली उसके पास रख दी बिकॉज शी इज़ स्नीजिंग लिटिल बिट, ज़्यादा नहीं छींक रही है, 1-2 बार छींक रही है। राहुल सुला रहे हैं त्रिशिका को, अभी गहरी नींद में पूरी तरीके से आई नहीं है, तो राहुल इज़ एंटरटेनिंग हर एंड ही इज़ ट्राइंग टू उसको थोड़ा सा पैसिफाई करने का। मीनवाइल मैं यहाँ पे अपने रूम में, इधर वाले रूम में आ गई हूँ। यहाँ पे बहुत मैस कर रखा है त्रिशिका ने, चारों तरफ फैला रखा है गंदगी। डिनर हमारा कुक हो चुका है। मैं क्योंकि एज यू ऑल नो आई एम ऑन डाइट, तो आई एम हैविंग लाइट रोटी और कोई नॉर्मल बॉइल्ड सब्ज़ी है, कुछ भी देखती हूँ क्या है अभी। एंड बस यही था आज का व्लॉग, इतना सा ही। होप आपको ये छोटा सा व्लॉग बहुत पसंद आएगा। प्लीज़ हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब ऑल्सो इफ यू आर न्यू व्यूअर। और गाइज अब मैं थोड़ा सा अपना एडिटिंग करके उसको अपलोड करके फिर मैं हो सके तो मैं पूरी कोशिश करूँगी लाइव आने की। बाय गाइज, गुड नाइट। Faded in this dark and smoky room, way out, face reflecting bright green, brights and blues. You know I kinda want to disappear with you, but don't think that is what I would usually do. You know it's just like I felt the heat the moment he pressed his lips up against mine. Don't wanna put this whole thing out like I do every time. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You know I'm fire in my heart, yeah. Run free, so I drown them out at night with my TV. You know I got to try to ignore these thoughts that go back and forth inside my head. I should stop before I'm in too deep and I can't go back. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. ये पापा का जो केक है कल कट नहीं पाया था क्योंकि प्रोग्राम काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड हो गया था और हमें टाइम नहीं मिला था ये केक काटने का। तो हम लोग अब ये केक काटने जा रहे हैं। जॉब वेल डन, 36 इयर्स ऑफ हार्ड वर्क। क्या चीज़? जुबान केक को देख के फिसलते जा रही है हम। ये शब्द नहीं निकले मुँह से। तो गाइस, दिस इज अ केक, डैडा's केक।
और हम लोग अब इसको कट करेंगे। हैप्पी रिटायरमेंट लाइफ डैडी अगैन। बहुत हो गया यार, पूरा एक हफ्ता चला है आपके रिटायरमेंट पार्टी वैसे, है ना? नहीं 11th को भी कह रहे हैं वो लोग है। अच्छा, अभी एक पार्टी और है 11th को। अभी तो एक पार्टी और है, ये क्या 2 पार्टी है? काम दृषि खाल सी केक, दृषि सी केक होता है नहीं ना? नहीं, ये रिबन होगा ऐसे डेकोरेशन के लिए। दृषिका सी केक, सी नानूस केक।